हेलो फ्रेंड्स। मैंने अपनी फर्स्ट वीडियो में ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम का फर्स्ट मेथड नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड को डिस्कस किया था और आज मैं अपने इस वीडियो में ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम के सेकंड एंड थर्ड लोएस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड एंड वोगल अप्रॉक्सीमेशन मेथड को डिस्कस करूंगी। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। स्टार्ट करते हैं लोएस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड से। इस मेथड के नाम से ही पता चल रहा है कि हमने जो कॉस्ट सेलेक्ट करनी है वो लोएस्ट होनी चाहिए। उससे भी पहले हमने इस बात का भी ध्यान रखना है कि हमारी जो मैट्रिक्स है वो बैलेंस है या नहीं, ये भी चेक करना है। अगर हमारी मैट्रिक्स बैलेंस नहीं होती तो हमें डमी को इंट्रोड्यूस करना होता है, लेकिन इस क्वेश्चन में हमारी मैट्रिक्स बैलेंस है, इसलिए हमें डमी को इंट्रोड्यूस करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। जब हम ये चेक कर लेते हैं कि हमारी मैट्रिक्स बैलेंस है, उसके बाद हमने लोएस्ट कॉस्ट को सिलेक्ट करना होता है पूरे मैट्रिक्स में। पूरे मैट्रिक्स में लोएस्ट कॉस्ट है हमारे पास 3, इसलिए हम 3 को सिलेक्ट करेंगे एंड 3 की डिमांड है 19 एंड इसकी सप्लाई है 28। तो 19 छोटा है इसलिए हम 19 को 3 को दे देंगे एंड ये 19 ज़ीरो बन जाएगा, यहाँ पे 9 बच जाएगा। हमने सेलेक्ट डिमांड को किया था इसलिए हम इस कॉलम को रिजेक्ट कर देंगे। फिर से हमने वही सेम चीज़ चेक करनी है कि लोएस्ट कॉस्ट कौन सी है। तो लोएस्ट कॉस्ट है हमारे पास 4, इसकी डिमांड है 21 एंड इसकी सप्लाई है 17। 17 छोटा है इसलिए हमने 4 को 17 देना है, ये वाला 17 ज़ीरो बन जाएगा एंड 21 में से 17 को लेस करेंगे तो यहाँ पे 4 बचेगा। इस बार हमने सप्लाई को सिलेक्ट किया था इसलिए हम रो को रिजेक्ट करेंगे। फिर से चेक करना है लोएस्ट कॉस्ट कौन सी है। तो लोएस्ट कॉस्ट है हमारे पास 5, हमने 5 को सिलेक्ट कर लिया। इसकी डिमांड है 4 एंड इसकी सप्लाई है 9। 4 छोटा है इसलिए हम 5 को 4 देंगे एंड ये वाला 4 ज़ीरो बन जाएगा एंड यहाँ पे 5 बचेगा। हमने सिलेक्ट डिमांड को किया था इसलिए हम कॉलम को रिजेक्ट करेंगे। अब हमारे पास 2 ही कॉस्ट रहेगी, तो उसमें से छोटी कॉस्ट है हमारे पास 6 की डिमांड है 25 एंड सप्लाई है 20 छोटा है इसलिए 6 को हमने 20 दे दिया। ये वाला 20 कितना हो जाएगा, ज़ीरो एंड यहाँ पे 5 बचेगा। सप्लाई को सिलेक्ट किया था हमने इसलिए रो को रिजेक्ट करेंगे। अब हमारे पास लास्ट कॉस्ट रह गई है 7, इसलिए 7 को ही सिलेक्ट करेंगे एंड इसकी सप्लाई 5 है एंड इसका डिमांड भी 5 है, इसलिए हमने इसको 5 देना है। हमने डिमांड को भी सिलेक्ट किया, हमने सप्लाई को भी सिलेक्ट किया, इसलिए हम इसकी रो को भी रिजेक्ट करेंगे एंड हम इसके कॉलम को भी रिजेक्ट करेंगे एंड ये वाले 5 ज़ीरो ज़ीरो। अब हमने जिस कॉस्ट को जो नंबर दिया है हम उसको उसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। 6 को हमने दिया है 20, 5 को 4, 7 को 5, 3 को 19, 4 को 17। हमारे पास टोटल कॉस्ट आ जाएगी 300। हमारा नेक्स्ट मेथड है आज का वोगल अप्रॉक्सीमेशन मेथड। इस मेथड में भी हमने जब भी ये तीनों मेथड नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड, लोएस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड, वोगल अप्रॉक्सीमेशन मेथड, इन तीनों को जब भी अप्लाई करना है तो हमने सबसे पहला काम यही करना है कि हमने मैट्रिक्स को चेक करना है। अगर मैट्रिक्स बैलेंस होती है तो सिंपल कैलकुलेशन होगी, अगर मैट्रिक्स बैलेंस नहीं होती तो हमें डमी को इंट्रोड्यूस करना होता है। इस क्वेश्चन में भी हमारी जो मैट्रिक्स है वो बैलेंस है, इसलिए हमें डमी को इंट्रोड्यूस करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। जब हमने चेक कर लिया हमारी मैट्रिक्स बैलेंस है तो उसके बाद हमने क्या करना है, लोएस्ट कॉस्ट को सिलेक्ट करके सेकंड लोएस्ट कॉस्ट के साथ सब्ट्रैक्ट करना है। तो सेकंड हमारे पास लोएस्ट कॉस्ट है 3 एंड सेकंड लोएस्ट कॉस्ट है 6 फर्स्ट रो में। तो यहाँ पे हमारे पास आएगा 3, 2, 1 को 3 से माइनस कर दिया 2, लोएस्ट कॉस्ट है 4 एंड सेकंड लोएस्ट कॉस्ट है 5, 1, यहाँ पे आएगा 6
जब हमने लोएस्ट कॉस्ट को सेकंड लोएस्ट कॉस्ट के साथ सब्ट्रैक्ट कर दिया, उसके बाद बड़ा नंबर हमारे पास 6 था, इसलिए हमने 6 को सिलेक्ट कर लिया। इसमें छोटा नंबर हमारे पास 1 है, इसलिए 1 को सिलेक्ट करेंगे। इसकी डिमांड है 3 एंड इसकी सप्लाई है 5। 3 छोटा है, इसलिए हम 1 को 3 देंगे एंड ये वाला 3 0 बन जाएगा। यहाँ पे 2 बचेगा, 5 में से 3 को लेस करेंगे तो हमने सेलेक्ट डिमांड को किया था, इसलिए हम इसके कॉलम को रिजेक्ट कर देंगे। फिर से हमने वही करना है, हमने लोएस्ट कॉस्ट को सेकंड लोएस्ट कॉस्ट के साथ सब्ट्रैक्ट करना है। 6 को 3 से करेंगे 3, फिर से 3, 4 को 5 के साथ 1। इसमें हमने नेगेटिव साइन को इग्नोर करना है। ये पूरी कॉलम रिजेक्ट हो चुकी है, इसलिए कुछ नहीं करना हमें। थ्री एंड 5 को 2, यहाँ पे 3। अब हमारे पास जो लार्जेस्ट नंबर आई है वो है 3, लेकिन 3 हमारे पास यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। हम इन तीनों में से कोई सा भी 3 सिलेक्ट कर सकते हैं, हमारे आंसर में कोई डिफरेंस नहीं आएगा। मैं ये वाला सिलेक्ट कर रही हूँ। इसकी लोएस्ट कॉस्ट है 3, इसलिए इसे सिलेक्ट कर लेते हैं। इसकी डिमांड है 6 एंड इसकी सप्लाई है 3, तो हमने इस 3 को 3 देना है एंड ये वाला 3 0 बन जाएगा, यहाँ पे 3 बच जाएगा। इस बार हमने सप्लाई को सिलेक्ट किया था, इसलिए हम इस रो को रिजेक्ट करेंगे। अब जो नंबर हमारे पास बच गए हैं हमने उसका ध्यान देना है। ये पूरी रो रिजेक्ट हो चुकी है। यहाँ पे फिर से 3 1 2 5 में से 7 2 3। इस बार फिर से हमारे पास जो लार्जेस्ट नंबर आई है वो है 3। 3 यहाँ पर भी है एंड 3 यहाँ पर भी है, हम कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब ये लोएस्ट नंबर हमारे पास फिर से 3 है, इसकी डिमांड है 4 एंड इसकी सप्लाई है 2। हमने इसे 2 देना है, ये वाला 2 0 बन जाएगा, यहाँ पे 2 बच जाएगा। हमने सेलेक्ट किसको किया था, सप्लाई को, इसलिए हम रो को रिजेक्ट करेंगे। अब हमारी फर्स्ट रो भी रिजेक्ट हो चुकी है एंड सेकेंड रो भी रिजेक्ट हो चुकी है। यहाँ पे हमारे पास 4 को 5 से माइनस करेंगे तो 1, फर्स्ट कॉलम रिजेक्ट है। बचा ही हमारे पास यहाँ पे 4 है, 5 एंड 6, तो लार्जेस्ट नंबर हमारे पास क्या है 6। इसकी डिमांड है 2 एंड इसकी सप्लाई है 7, तो डिमांड छोटी है इसलिए हम 6 को 2 देंगे। ये वाला 2 0 बन जाएगा, यहाँ पे 2 से लेस करेंगे तो 5 बचेगा। सेलेक्ट किसको किया था हमने, डिमांड को, इसलिए हम कॉलम को रिजेक्ट करेंगे। यहाँ पे फिर से आएगा 1, 4 को 5 से माइनस करने से ये रिजेक्टेड है। 4 5 एंड लार्जेस्ट नंबर हमारे पास है 5, इसलिए हम 5 को सिलेक्ट करेंगे। हमारे पास यहाँ पे एक ही कॉस्ट है वो है 5, इसलिए 5 को ही सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसकी डिमांड है 3 एंड इसकी सप्लाई है 5। 3 छोटी है इसलिए हम 5 को 3 देंगे, ये वाला 3 0 एंड यहाँ पे 2 बचेगा। हमने सेलेक्ट किसको किया था, डिमांड को, इसलिए हम कॉलम को रिजेक्ट करेंगे। पहली रो पूरी रिजेक्ट है, सेकंड रो भी रिजेक्ट है एंड थर्ड रो में हमारे पास एक ही नंबर बच गया है, वो है 4। लार्जेस्ट नंबर 2 ही नंबर हमारे पास आए हैं, 4 यहाँ पे भी आया है, 4 यहाँ पे भी आया है, दोनों में से कोई सा भी 4 ले लेते हैं।
हमारे पास यहाँ पे भी एक ही कॉस्ट है, इसलिए इसको ही सिलेक्ट करेंगे हम। इसकी डिमांड है 2 एंड इसकी सप्लाई भी है 2, तो हम 4 को 2 देंगे। ये वाला 2 0 एंड ये भी 0। इसकी हमने डिमांड को भी सिलेक्ट किया था एंड इसकी हमने सप्लाई को भी सिलेक्ट किया था, इसलिए हम इसके कॉलम को भी रिजेक्ट करेंगे एंड इसके रो को भी रिजेक्ट करेंगे। अब हमने जिस कॉस्ट को जो नंबर दिया था हम उसके साथ उसको मल्टीप्लाई करेंगे। 3 को 3 के साथ, 1 को 3 के साथ, 3 को 2 के साथ, 4 को 2 के साथ, 5 को 3 के साथ एंड लास्ट 6 को 2 के साथ। यहाँ पे आएगा 9 3 6 8 15 एंड 12। हमारा आंसर आएगा 53। थैंक यू।